Namaskar, good afternoon. Welcome to the fourth session on NEP 2020 Technology Enabled Learning. Today, this is the fourth live session on Swayam Prabha, Channel 20. So today we have Professor V.V. Subramaniam, Professor of School of Computer and Information Science. He is the resource person of today's session. Along with me, I am Dr. Maithili, Additional Director, STRIDE, and I am one of the course coordinator of NEP PDP. So let me introduce Professor V.V. Subramaniam. He is a former director of School of Computer Science and Information and the former director of Center for Online Education. Professor Subramaniam has long experience in this school and he is a key person of technology development in IGNO. His major area is virtual reality and augmented reality. He has published a lot of articles and books and also chapters in the books. And he is a coordinator of three MOOC courses in Swayam platform, as well as he was the coordinator of Swayam Prabha channel also. And along with that MOOC program, he also coordinating the MCA, BCA and CIT program as well in the in his school. So welcome Professor Subramaniam. And in this session, hum log bilingual mein baat karenge, Hindi mein bhi and English mein bhi. And also we will explain that some of the key component of technology enabled learning. Welcome you. Thank you, Dr. Maithili. Thanks for the wonderful introduction. And in this present session, let us focus on National Education Plan 2020, chapters 23 and 24. So both these chapters pertains to the technology. So in this session, let us cover the technology-enabled learning aspects. So the agenda is very brief. Already you have watched the videos. Those are being placed on the Swayam platform. So you could have understood most of the aspects what they wish to convey to the teachers of school level and the higher education level of this country. And this technology will be the catalyst. So this particular technology has given major emphasis and major focus. And depending on this, most of the policies will be laid upon. So now coming to the COVID, which has disturbed the whole educational system, some people, they had adopted the ways and means where to continue the education, learning and teaching processes for the students. Whatever the way that they had come upon, so they had adopted them immediately. Otherwise, this country might have taken some more time to step into the pure online education. But one fortunate thing with this COVID pandemic has happened, that is immediately all the teachers, either they may be at the school levels, college levels, university, and at research programs level, all the teachers completely embraced these particular technologies and continued to the contribution of the teaching and learning processes of this country. So this particular session, we had kept the agenda very simple. Whatever you had seen, whatever you had studied in the Swayam platform, the course content, along with the videos that you might have watched, the two videos, very popular personalities, they had delivered the lectures for the technology-based, technology-enabled learning. So this particular live session is to interact with the teachers who are sitting on the other side watching the session. So we wish to just try to focus on the aspects and how this has been taken place and taken shape in Indira Gandhi National Open University. Some pictures I wish to show you, some snapshots. Along with that,
what are other Government of India initiatives, either they may be under NMEICT or other AGES. So what are the various initiatives already available for the UG and PG teachers to refer to? So part 2 of NEP 2020 consists of higher education, and chapter 23 is on technology use and integration, and chapter 24 is on online and digital education, ensuring equitable use of technology. So these are the two aspects which we wish to cover this day. So this is the introduction, wherein which NEP 2020 advocates more use of technology in education. Till now we were using various kinds of platforms, various kinds of portals, wherein which it consists of repositories, whatever the case may be. But and this particular technology is not only the focus is not only on the technology, however, it is mentioning about the e-content, availability of the e-content in regional languages. So jitna bhi aapka content hai abhi, to wo regional languages mein bhi bachon ko e-content availability dikhane ke liye koshish kar rahe. So this particular use of technology in educational planning, teaching, learning and assessment, administration, you can see here. So it is not at all saying that you have to deliver the content using electronic means, but it is focusing in overall administration, even in the assessment, administration, management of various college or university functions, regulations, self-disclosures, minimum human interface, so whatnot. It is speaking about the holistic implementation of the technology in the colleges and the universities. So increasing access for disadvantaged groups and Divyang friendly educational software. So both of these are given a major emphasis in the 23 chapter and 24 chapter, wherein which it is conveying whatever the content, jo bhi content aapka normal students ko available kar pa rahe, usi content ko maximum koshish kar lijiye ki wo disadvantaged groups tak pahunch jaye. और दूसरा चीज मेजर थिंग इनका और एक फोकस है कि दिव्यांग फ्रेंडली एजुकेशन सॉफ्टवेयर को भी सपोर्ट करना बहुत जरूरी है. सो व्हाट आर द एफर्ट्स? सो ओनली स्कूल लेवल एंड द कॉलेज लेवल फैकल्टी दे विल बी डूइंग द एफर्ट्स? नो, देर आर सर्टेन एजेंसीज व्हिच विल बी पुल्ड इनटू, सो दैट ऑल दीज थिंग्स विल बी हैपनिंग इन ए इकोसिस्टम. सो सेटिंग अप ऑफ NETF, that is National Educational Technology Forum. So this is the main framework that they want to introduce in order to coordinate all these kinds of activities and all the functionalities. And this particular forum will be a bridge between the state central institutions and the Ministry of Education and the delivery, and also the research. Wherever the research is happening in technology, so this will be playing a major role. NETF will be playing a major role so that the whole ecosystem will be in tune, in sync with the thing that we are expecting. And the other thing is digitally equipping schools, teachers and students. So during COVID, most of the students, bahut bachche aisa hai ki मोबाइल से भी अपना एजुकेशन कंटिन्यू कर रहे हैं, अगर टैब मिला है तो टैब से एजुकेशन कंटिन्यू कर रहे हैं, छोटा सा लैपटॉप या डेस्कटॉप घर पे पड़ा है तो कैमरा खरीद के वो भी छोटा सा वाईफाई कनेक्शन लेके और मोबाइल डेटा यूज करके दे हैड कंटिन्यूड देयर स्टडीज. सो इस मामले में इफ एट ऑल द रिसोर्स पर्सन आर अवेलेबल इन वेरियस कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज, सो आपके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर मेकिंग अवेलेबिलिटी ऑफ द इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत बड़ी चीज़ है. सो ये इंफ्रास्ट्रक्चर का भी एक ये इस दोनों चैप्टर्स में इंफ्रास्ट्रक्चर को भी बढ़ाने का एक बहुत बड़ा पॉइंट यानी बुलेट पॉइंट बताया गया था. तो इसमें डिजिटली इक्विपिंग ऑफ द स्कूल्स, सो दे मे बी स्टार्टिंग विद सम सॉफ्ट फॉर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द डेस्कटॉप्स एंड दे मे बी कनेक्टिंग ऑल दीज थिंग्स टू द सर्वर्स. सो देर आर लिटिल बिट ऑफ प्लानिंग विच वॉज टोल्ड इन द बोथ द चैप्टर्स.
देन मेजर थ्रस्ट जो मैंने बताया था वो टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन से है. अभी क्या हुआ था, कोविड में डिस्ट्रप्टिव टेक्नोलॉजीज ऑक्यूपाइड द मेजर प्लेस. डिस्ट्रप्टिव टेक्नोलॉजी का मतलब यह है कि जो टेक्नोलॉजी अभी तक हम यूज़ करते आ रहे हैं उसको रिप्लेस कर दिया था कुछ अचानक जो डिस्ट्रप्शन के वजह से, एक्सपेरिमेंटेशन के वजह से हो गई थी. इसका मतलब ये है कि जो फीचर्स, जिस टेक्नोलॉजी का फीचर्स अभी तक हम नॉर्मल यूज पे रखा था, उस फीचर्स इससे इन्फीरियर बन गए थे. जो टेक्नोलॉजीज डिस्ट्रप्टिवली आ गए थे वो फीचर सुपीरियर बन गया था और मेन एरेना ऑक्यूपाई कर लिया. तो इस चीज़ों को हम डिस्ट्रप्टिव टेक्नोलॉजी कह सकते हैं. अब आप देख लीजिए, हमारा फिजिकल मूवमेंट कोविड के टाइम पे बहुत कम हो गए थे. सो हैव यू स्टॉप्ड परचेजिंग द थिंग्स? नो. ई कॉमर्स प्लेड ए मेजर रोल. हम जो चीज़ खरीदना चाहते हैं ई कॉमर्स के थ्रू हमने खरीद. इससे पहले तक हमारा बहुत लोगों को रेसिस्टेंस था. दैट वॉज अ नॉर्मल थिंग, नॉर्मल ट्रेंड ऑफ एनी ह्यूमन बिहेवियर. तो अब ऐसा है कि डिस्ट्रप्शन टेक्नोलॉजी आने के बाद ई कॉमर्स इज द एग्जाम्पल, बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ द डिस्ट्रप्टिव टेक्नोलॉजी. ई लर्निंग इज द बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ द डिस्ट्रप्टिव टेक्नोलॉजी. एंड देन जो आपका कैब्स बुकिंग, GPS enabled cabs booking, all these are disruptive technologies. Earlier we used to telephone to a cab person where he was sitting under a tree and then he will be sending you a cab. But aajkal kya aisa hai ki ek GPS enabled apps aa gaye the, uske through hum ticket, ye cab book karna seekh liya tha. So all these things dekhiye, kyun is technologies ko hum priority de rahe, kyunki ye सुपीरियर टेक्नोलॉजी जो यूज कर रहे हैं उससे सुपीरियर टेक्नोलॉजी, सुपीरियर फीचर्स के साथ आ रहा है. सो फॉर दैट रीजन वी हैड अडॉप्टेड और एम्ब्रेस्ड द डिस्ट्रप्टिव टेक्नोलॉजीज. सो यहाँ पे टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशंस का भी बहुत बड़ा ये कॉन्सेंट्रेट किया गया है. इम्प्रूविंग टीचिंग लर्निंग एंड एवेल्युएशन प्रोसेसेस एक थ्रस्ट एरिया है. सपोर्टिंग टीचर्स प्रिपरेशंस. सो नॉट ओनली द PPT, छोटा सा वीडियो कैसे बनाना है, और इसके लिए फिर दोबारा इंफ्रास्ट्रक्चर भी अवेलेबल करना जरूरी है. सो प्रोफेशनल डेवलपमेंट टीचर्स का कैसे करना है. नॉट ओनली, अगर सपोज मान लीजिए यहाँ पे जो अर्बन एरियाज में है, मेट्रोस में है, शायद प्राइवेट स्कूल्स में, एडेड स्कूल्स में शायद कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल है जहाँ पे छोटा सा वीडियो यानी छोटा सा स्टूडियो भी है, जैसे हमारे यहाँ पे है, वहाँ छोटा सा स्टूडियो भी अवेलेबल हो सकता है. वहाँ पे टीचर्स वीडियोस रिकॉर्ड करके अपलोड भी करने का कोशिश कर रहे हैं. बट कैपेसिटी बिल्डिंग एट टू द टीचर्स एट रूरल एरियाज, टू द कॉलेजेस, कॉलेज टीचर्स एट द रूरल एरियाज, ये भी मेजर फोकस दिया गया है. एनहांसिंग एजुकेशनल एक्सेस. टिल नाउ ओनली फ्यू पीपल आर एबल टू एक्सेस द एजुकेशन थ्रू द ऑनलाइन मीन्स और द इलेक्ट्रॉनिक मीन्स. तो इसके लिए और भी ज़्यादा इसका और भी एक्सपैंड करने का बहुत ज़्यादा जरूरी है. And streamlining educational planning, management, administration. Administration का मतलब यहाँ पे कॉलेज में, यूनिवर्सिटीज में एडमिशन्स देख लीजिए, अटेंडेंस देख लीजिए, असेसमेंट्स देख लीजिए, वॉट नॉट. तो आज एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं बताना चाहता हूँ कि ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जामिनेशन, सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जामिनेशन अभी जो इस साइकिल से कंपल्सरी किया गया है. सभी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज जो भी एडमिशन्स लेना है, अर्लियर ये स्टेट वाइज, कॉलेज वाइज, वी डोंट नो हुम, कुछ बच्चों को एडमिशन का पता ही नहीं चलेगा कि कब ये एप्लीकेशन आ रहा है और कब इसको एंड हो रहा है. सो इसमें ऐसा है कि एक कॉमन प्लेटफॉर्म बनाया गया था सो दैट वॉट एवर द फैकल्टी, वॉट एवर, वेर एवर ही विश टू टेक द एडमिशन, ही हैज़ टू अपियर फॉर ए सेंट्रल एग्जाम, सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जामिनेशन, सो दैट विद द स्कोर दैट ही हैज़ गेन ही कैन अप्लाई टू द कॉलेज और यूनिवर्सिटी. सो इस तरह के आप देख लीजिए, एक साल में बहुत काफ़ी रिफॉर्म्स आ गया था एजुकेशन सिस्टम में. दीज आर नथिंग बट द गाइडिंग फैक्टर इज NAP 2020 डॉक्यूमेंट. चाहे वो NTA कंडक्ट कर रहे हैं या CUET का एग्जामिनेशन हो, IIT JEE का ट्वाइस या थ्राइस एग्जामिनेशन हो रहा है. इससे पहले ऐसे कि ओनली वन चांस वॉज गिवन, बट विद द टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन दे आर गिविंग 2 to 3 चांसेस सो दैट नो स्टूडेंट विल बी एट द डिसएडवांटेज. एंड देन आप एक बार ये वाला स्लाइड ज़्यादा फोकस करके देख लीजिए, टेक्नोलॉजीज फॉर लर्नर सेंटर्ड पेडागॉजी. सो इससे पहले ऐसा है कि टीचर सेंटर और
बच्चे भी ऐसा है कि उस बच्चों के लिए ऐसा है कि वो टीचर सेंटर्ड है और वहाँ पे फीड होता रहेगा इनपुट्स स्टूडेंट्स के माइंड पे, सो दैट द एक्शन पार्ट विल बी टेकन बाय द स्टूडेंट्स. हाउएवर यहाँ पे टेक्नोलॉजीज फॉर लर्नर सेंटर्ड पेडागॉजी, ये चीज़ ज़्यादा इसमें स्ट्रेस किया गया है, सो दैट जैसे कि AI, रोबोटिक्स है, मशीन लर्निंग, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, यूज ऑफ ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, स्मार्ट कार्ड्स, पैनल्स, हैंडहेल्ड डिवाइसेस, मोबाइल डिवाइसेस, देन एजुकेशनल सॉफ्टवेयर और दिव्यांग के लिए स्पेशलाइज्ड सॉफ्टवेयर, ऑल दीज थिंग्स आर बीन गिवन द प्राइम फोकस इन ऑर्डर टू टेल दैट दिस इज नॉट ए टीचर सेंटर्ड mechanism. However, teachers will be feeding into these particular systems, but the main thing is the jo stakeholder hai wo learner centered pedagogy us direction pe ye pura cheez chala ja raha hai. Abhi maine ek chota sa cheez bataya tha ki ek national education technology forum banane wala hai, to iska kya functionalities hai, just we will go through. So first functionality is to provide a platform for the free exchange of ideas on the use of technology to enhance learning, assessment, planning, administration, etc. for both school and higher education. So this is agenda number one. And the second agenda is to facilitate decision making on the induction, deployment and use of technology. Ye pura infrastructure vagara uske bare mein बताया जा रहा है. और थर्ड थिंग इज टू प्रोवाइड अपॉर्चुनिटी टू कंसल्ट एंड शेयर द बेस्ट प्रैक्टिसेस अमंग द कॉलेजेस एंड द यूनिवर्सिटीज. सो दिस इज द मेन थ्री एजेंडा दैट इज बीन सेट फॉर द नेशनल एजुकेशनल टेक्नोलॉजी फोरम. सो इसका फंक्शनैलिटीज अभी तक ये अनाउंस हुआ था कि ये फॉर्म होगा, सो लिटिल बिट ऑफ एफर्ट्स आर मेड इन ऑर्डर टू मेक दिस पर्टिकुलर NETA फंक्शनल अंडर द मिनिस्ट्री. सो इसमें ऐसा है कि चार चीज आपको याद रखना जरूरी है, फंक्शंस जब भी है चार चीज याद रखना पड़ेगा. NETF का एक ये है कि मोटो एक ये है कि एडवाइस एक है, कैपेसिटी बिल्डिंग, एम्बिशन एंड देन आर्टिकुलेट. सो ये फोर पॉइंट्स आप याद करना पड़ेगा. एडवाइस किस चीज का एडवाइस, प्रोवाइड इंडिपेंडेंट एविडेंस बेस्ड एडवाइस टू सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट एजेंसीज ऑन टेक्नोलॉजी बेस्ड इंटरवेंशंस इन ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ एजुकेशन. सो दिस काइंड ऑफ एडवाइस, सो स्टेट को, सेंट्रल को, जो कॉलेजेस को, यूनिवर्सिटीज को जिस तरह का टेक्नोलॉजी बेस्ड इंटरवेंशंस का एडवाइजेस चाहिए, इस तरह का एडवाइजेस के NETF से हम ले सकते हैं. सेकेंड वन इज टू बिल्ड द इंटेलेक्चुअल एंड इंस्टीट्यूशनल कैपेसिटीज इन एजुकेशनल टेक्नोलॉजी. तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए भी हम इन लोगों को रिक्वेस्ट कर सकते हैं किस तरह का आपको इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए या कैपेसिटी बिल्डिंग चाहिए, इसके मामले में भी हम रिक्वेस्ट करके ले सकते हैं. थर्ड वन इज एनविजन स्ट्रैटेजिक थ्रस्ट एरियाज इन द एजुकेशनल डोमेन. चाहे वो छोटा सा वीडियो कंटेंट हो, ऑडियो कंटेंट हो, या कुछ AR यूज करना है, VR यूज करना है, लैब्स वर्चुअली यूज करना है, सो इसके बारे में भी हम थोड़ा बहुत तो उनसे सलाह भी लेके, अगर डेवलप करवाना है तो कौन सा ऑर्गेनाइजेशन इन लोगों के लिए डेवलप करने का सहायता करेगा, ये भी हम एडवाइस लेने का कोशिश कर सकते हैं. थर्ड वन इज आर्टिकुलेट न्यू डायरेक्शंस फॉर रिसर्च एंड इनोवेशन. तो नॉट ओनली टेकिंग द आइडियाज, इट हैज टू send those particular ideas, or else it has to maintain a bridge or balance between those ideas and the way that the research should progress in that educational domain. So, agar suppose ek chota sa virtual reality ka chota sa application design karna hai, to it conceive the idea, convey it to the research and innovation cell, or else the organization, so that all the ye पूरा एक साइकिल यानी सिस्टम डेवलपमेंट लाइफ साइकिल पूरा फॉलो होने के बाद उसका प्रोडक्ट तक वो कोशिश करके दिलवाने का चीज़ ये NETF दे लेने का चांस ले रहे. सो दिस इज द एडॉप्शन ऑफ एमर्जिंग टेक्नोलॉजी. वॉट एवर द आइडियाज दोज आर बीन देयर, NETF विल बी टेकिंग ऑल दोज आइडियाज एंड इट विल बी मेंटेनिंग ए काइंड ऑफ बैलेंस बिटवीन द स्टेट, सेंट्रल, वॉट एवर द इंस्टीट्यूशन दट आर देयर इन द एरिया ऑफ either it may be applied to artificial intelligence, robotics, whatever the case may be, and it consolidate categorize emergent policies
और ये जो फीड मिल रहा है वहाँ से हमारा स्टेट्स सेंट्रल और ये यूजिंग द डिस्ट्रप्टिव टेक्नोलॉजीज उसको ये कंसोलिडेट करके एनालिसिस करके वो एनालिसिस फैक्टर्स को मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन तक पहुँचवा देगा और उसके बाद जो इनोवेशन और जो आपका प्रोडक्ट डिज़ाइन है जहाँ पे करना चाहिए वो नेशनल रिसर्च फाउंडेशन तक वो पहुँच जाएगा सो दैट एक छोटा सा पॉलिसी बन जाएगा और जो फ्लो है वो भी डिफाइन हो जाएगा कि कहाँ से आइडिया क्रिएट कंसीव होगा और एंड प्रोडक्ट कहाँ बनेगा ये पूरा फ्लो एक वेल डिफाइंड वे में आ जाएंगे वंस दिस एनईटीएफ इज फॉर्म्ड और दूसरा ये कि ये देख लीजिए कि एनईपी पॉलिसी का रिकमेंडेशंस एंड दिस पर्टिकुलर रिकमेंडेशंस आर गिवन इन चैप्टर नंबर 24 तो ये अगर सपोज ये 10 फैक्टर्स पे इनको कॉन्सेंट्रेट किया गया है और ये है एक डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में ऑनलाइन टीचिंग प्लेटफॉर्म एंड टूल्स के बारे में कंटेंट क्रिएशन डिजिटल रिपोजिटरीज कैसे होंगे एड्रेसिंग द डिजिटल डिवाइड एंड देन वर्चुअल लैब्स ट्रेनिंग कैपेसिटी बिल्डिंग ऑनलाइन असेसमेंट एंड देन ब्लेंडेड मॉडलिंग ऑफ लर्निंग लेइंग डाउन द स्टैंडर्ड्स सो क्वालिटी के फैक्टर के पे भी इन्होंने ध्यान दिया था कि स्टैंडर्ड्स कैसे ले करेंगे अगर सपोज अगर कुछ कंटेंट का ये है तो किस कौन सा कंप्लेंट्स में ये कंटेंट डिज़ाइन करना डेवलप करना अगर वो वीडियो है तो कौन सा चीज़ फैक्टर्स क्या होना चाहिए जैसे स्वयं में बिल्कुल क्लियर कट गाइडलाइंस है वीडियोज़ का और वीडियो का क्वालिटी के बारे में और कौन सा कैमरा से इसको शूट कर सकते हो इधर HD कंपोनेंट होना चाहिए और कितना पिक्सल का वो यूज़ कर ये सभी चीज़ बिल्कुल क्लियर कट इसमें दिया गया है लाइकवाइज वी विल बी गाइडेड विथ सेवरल गाइडलाइंस सो दैट वी हैव टू कीप द स्टैंडर्ड्स और क्वालिटी भी मेंटेन करना बहुत जरूरी नॉट ओनली डिलीवरी एस्पेक्ट और नॉट ओनली कंटेंट क्रिएशन एस्पेक्ट हाउएवर क्वालिटी ऑल्सो प्लेज द इम्पॉर्टेंट रोल सो अब हम अभी तक तो थोड़ा बहुत तो चैप्टर 23, 24 के बारे में हमने अभी तक थोड़ा ध्यान दिया था अब हम इग्नो में कैसे कर लिया बिकॉज NDP 2020 वी आर इम्प्लीमेंटिंग ऑल द फैक्टर्स वॉट एवर द 10 फैक्टर्स वॉट एवर दोज आर बीन टोल्ड इन द चैप्टर और रिकमेंडेशंस गिवन बाय NDP 2020 की इनिशिएटिव्स ऑलमोस्ट मोस्ट ऑफ द थिंग्स वी ट्राई टू इम्प्लीमेंट इन इग्नो सो वी आर ट्राइंग टू गिव यू ए ग्लिम्स सो दैट आप लोगों को भी पता चलेगा कि हमने 10 चीज़ जो कहा गया था वो इग्नो में कैसे इम्प्लीमेंट हो रहा है सो दैट अदर यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस ऑल्सो कैन बी लाइक गोइंग थ्रू दिस एंड दे ऑल्सो कैन ट्राई सम ऑफ दिस सो दैट दे कैन कंटिन्यू विद द NEP 2020 की इनिशिएटिव प्रैक्टिस अब मैथिली आप थोड़ा इसके बारे में जो हमने लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम ऑनलाइन प्रोग्राम्स के बारे में थोड़ा आप हमारा फैकल्टी को बताएं प्रोफेसर सुब्रमण्यम एक्चुअली द NEP 2020 पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स टॉक्स अबाउट द ऑनलाइन लर्निंग एंड ऑनलाइन कोर्सेस ऑनलाइन प्रोग्राम्स सो इग्नो हैज स्टार्टेड देयर इट्स ऑनलाइन प्रोग्राम वे बैक इन 2010 देर आर अराउंड 23 प्रोग्राम्स ऑफर्ड थ्रू ऑनलाइन दैट टाइम ऑल्सो फॉर 4 ईयर्स वी हैव सक्सेसफुली कंडक्टेड द 23 programs through online. Then after that, we have withhold this program because we were on the UGC online regulation policies. We were waiting for that. After the, we received this policy, so we have offered the online program. IGNO has offered the online program started from July 2020. Started with the 3 programs. After that, till today, we are offering 41 online program through the robust learning management system. So this learning management system, the student will get the credential and then all the e-content, assessment, interactivity, all are placed in this learning management system. The participants or the student will easily download or easily watch or read their e-content in this platform. So the sample of the e-content is like this. We are arranging the content according to the course, the requirement of the course. Based on the requirement, we arrange in the weekly wise or topic wise so that the student can easily read the content with the sequential pattern. So
in between, they will do some self-learning assessment. They'll do some assessment for the internal assessment also. Apart from this content and assessment, the interactivity plays major role in online education. So here, in the online courses, what the each coordinator plans, there are two type of interactivity we have planned. One is asynchronous and another one is asynchronous interactivity. So the asynchronous interactivity through discussion forum, they will participate, they interact with their peer group as well as the mentor or teacher of the particular course. And the real-time synchronous interactivity is conducted through the regional center with their counselors. They can interact with them. They raise their queries on the subject matter as well as the administrative type of queries are raised in this platform. So apart from that learning management system, we have another portal, that is web-enabled academic support, that VAS we used to call. This platform is used for the program who have less number of the enrollment number, and this is based on the Google-based platform. And here also there are a lot of program they are offering, one-to-one interaction as well as the support is given. For example, this is one of the course of BSCG chemistry course. So this is a site where the participant will come and interact with their teacher as well as the peer group, and also content are available. All the content in the they have easily get the assessment and also the quizzes and the interactivity. So everything is incorporated in this platform too. And apart from that, IGNU has a digital repository, that is a e-gyan course. So where the all the e-content based are available, not only for the online courses, for offline courses also, all the SLM material, that is self-learning material, are digitalized and they are placed in this platform. So anybody can access, not only the IGNU student, but also other participant or other student who want to read our content, they can easily read the material from this platform. Apart from that SLM, during the COVID, what we have done is, IGNU has done that all the Facebook live sessions, recorded videos also available, and the course related videos and audios are repository or available here. And also Swayam course content also they are placing here, and one place all the content, whatever the content related to the course, are available in this digital repository. This is a very vast digital repository of IGNU. And during the COVID period, IGNU has one step ahead. They have converted all the content in the app-based content. So mobile app, student can install this mobile app, e-content, IGNU e-content app is available in the mobile store place, where you can download this app and they can easily read the content through mobile also. This facility is also available in this platform. So now I'll request you, Professor Subramaniam, please explain about the Diksha platform for school education. So key recommendations may so NEP 2020 key recommendations may main focus is given to the e-content repositories. So making available the all the form of content, either they may be in the text form, which should be converted and is been hosted on some platform, or else e-content in the form of videos bhi ho sakta hai, ya podcast bhi ho sakta hai, jo bhi cheez available hai, it should be made available under certain platforms as a repository. So our repository should be very well organized, either in the form of school-wise, department-wise, and that too program-wise, so that the school, the students whoever access to that particular e-content, they should be user-friendly as well as they should be made available in a very easy way.
सो और एक प्लेटफॉर्म है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तरह, अब तो हम इग्नो का सुना, हम और एक प्लेटफॉर्म है स्कूल एडुकेशन के लिए दीक्षा प्लेटफॉर्म करके एक प्लेटफॉर्म क्रिएट किया गया, दैट टू ड्यूरिंग दिस कोविड पीरियड मोस्ट ऑफ द कंटेंट दैट इज अवेलेबल दैट पर्टिकुलर कंटेंट इज अपलोडेड ऑन टू दिस पर्टिकुलर दीक्षा प्लेटफॉर्म फॉर स्कूल एडुकेशन. सो ये एक्चुअली दिस दीक्षा प्लेटफॉर्म इज नॉट ओनली जस्ट टू अपलोड द कंटेंट, हाउएवर इट क्रिएट इट ट्राइड इट प्रोवाइड्स यू टू क्रिएट द ई कंटेंट एज वेल एज प्रोफाइल्स इन क्लासरूम रिसोर्सेस एंड देन असेसमेंट एड्स and then news or announcements, comments within the teaching community, all these things are available, they had made available on this particular Diksha platform. So Aurek hai a national repository of open educational resources, AB government of India, ministry of education ke, education ke through NROER. So this particular NROER consists of the themes, e-library, e-books, e-courses, events, partner showcases, whatever the case may be, all these things are shared under a single umbrella called as NROER. OER stands for Open Educational Resources. So, सभी बच्चे, जो भी है, teachers हैं, बच्चे हैं इस country का, so सभी लोग इस repository को directly use कर सकते हैं. Not only for that, undergraduate students के लिए already NMAICT ages के through epathshala.nic.in बहुत पहले से ही है. तो अंडरग्रेड एक तो स्कूल एडुकेशन हमने बताया, इससे पहले डॉक्टर मैथिली ने इग्नो में हमारे रिपोजिटरी के बारे में बताई थी, ई कंटेंट ऐप के बारे में बताई थी. ई पाठशाला इज ऑल्सो एन इनिशिएटिव बाय NMAICT एंड देन दिस इनिशिएटिव वॉज फ्रॉम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडर दैट टाइम इट वॉज MHRD. सो ये UG बच्चों के लिए, अंडरग्रेजुएट बच्चों के लिए ई पाठशाला कंटेंट ऑलरेडी है. EPG पाठशाला ये MHRD का ही इनिशिएटिव था उस टाइम पे. तो 70 सब्जेक्ट्स अक्रॉस ऑल डिसिप्लिन्स, सोशल साइंसेस हो, आर्ट्स, फाइन आर्ट्स, ह्यूमैनिटीज, दट टू PG लेवल का, पोस्ट ग्रेजुएट लेवल का कोर्स, 70 कोर्सेज का पूरा कंटेंट अवेलेबल. नॉट ओनली ई कंटेंट, अलॉन्ग विद द ई कंटेंट दे हैड मेड अवेलेबल द वीडियोज ऑल्सो इन सपोर्ट टू द ई कंटेंट. सो ये एक छोटा सा एग्जाम्पल है, वेबसाइट है इनका EPGP.infinet.ac.in, इस पर चले जाइए. सो दैट जितना भी कोर्सेज का मैंने बताया था, 70 कोर्सेज का PG मटेरियल भी उसमें आर्ट्स का, साइंसेस का, कंप्यूटर साइंस का उन लोगों ने अवेलेबल कराया था. यू कैन सी हियर विदिन दो 70 एरियाज 22,000 प्लस मॉड्यूल्स इन द फॉर्म ऑफ ई टेक्स्ट एंड वीडियोज आर मेड अवेलेबल अंडर EPG पाठशाला स्कीम. सो नेक्स्ट फोकस विल बी ऑन चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स. तो चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स, कुछ बच्चों को विजुअली इम्पेयर जो बच्चे हैं, ऑडियो बुक्स अवेलेबल है, वो भी दीक्षा प्लेटफॉर्म के अंडर दे हैड मेड अवेलेबल. NIOS साइन लैंग्वेज का भी कुछ वीडियोस इन्होंने बनाया था, सो दैट दोस आर अनेबल टू लाइक हियरिंग इम्पेयर वाले हैं उन लोगों के लिए साइन लैंग्वेज यूज करके कुछ वीडियोज बनाया गया है. आई विल शो यू द स्नैपशॉट ऑल्सो. उसमें ये लोग साइन लैंग्वेज का पूरा वीडियोस बना के उसमें अपलोड करने के लिए कोशिश किया था. फॉलोइंग आर द एक्सेसिबिलिटी फीचर्स इनकॉर्पोरेटेड इन द दीक्षा प्लेटफॉर्म. वन इज अल्टरनेट डिस्क्रिप्शन फॉर इमेजेस, ऑडियो वीडियो, फॉन्ट बढ़ाना है तो बढ़ा सकते हैं, कलर चेंज करना है तो कर सकते हैं, डिस्प्ले सेटिंग्स चेंज करना है तो कर सकते हैं. नेविगेशन बहुत ईजी वे में किया था सो दैट इट कैन अकोमोडेट द लाइक दिव्यांग चिल्ड्रन. कंटेंट रीडेबिलिटी एंड स्ट्रक्चर को भी इन्होंने बहुत आसानी से कराने के लिए कोशिश किया था. कीबोर्ड सपोर्ट, अगर सपोज माउस वगैरह का कुछ प्रॉब्लम है तो कीबोर्ड सपोर्ट कैसे करना है, ए की प्रेस करने के बाद क्या होगा, बी की प्रेस करने या अप डाउन एरोस प्रेस करने के बाद कैसे कंटेंट को नेविगेट करने, ऑल दिस थिंग्स आर टेकन केयर ऑन दिस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म. विजुअल इम्पेयर्ड बच्चों के लिए डाइजी करके डिजिटली एक्सेसिबल इंफॉर्मेशन सिस्टम, एक स्टडी मटीरियल डाइजी यूज करके इन लोगों ने बनाया था, जैसे कि डिजिटल ऑडियो बुक्स के रूप में, पीरियोडिकल्स के रूप में, कंप्यूटराइज्ड टेक्स्ट के रूप में इन लोगों ने डेजी इंफॉर्मेशन सिस्टम बना के बच्चों के लिए करने के लिए कोशिश कर रहे हैं. और इंडियन साइन लैंग्वेज डिक्शनरी हैज़ बीन डेवलप्ड टू फैसिलिटेट कम्युनिकेशन एडुकेशन ऑफ द डेफ एंड हार्ड ऑफ हियरिंग लर्नर्स. और एक ये इनिशिएटिव भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने किया था. यहाँ पे एक मैंने छोटा सा ये डिस्क्रिप्शन भी दिया था कि वीडियोज़ कहाँ पे अवेलेबल है, वो भी आप चेक कर सकते हैं इसमें. और NCERT के थ्रू भी इनिशिएटिव्स फॉर इंक्लूसिव एंड एक्सेसिबल एडुकेशन हुआ.
और इस वेबसाइट पे CIET वेबसाइट पे जाके आप इसको भी देख सकते हैं. NIOS has also developed more than 270 videos. इसी के बारे में मैं बोल रहा हूँ कि 270 videos इन लोगों ने साइन लैंग्वेज में 7 सब्जेक्ट्स का कन्वर्ट करके पायलट स्टडी के लिए इन लोगों ने लॉन्च करके देखा. सो इट इज़ अट्रैक्टिंग ह्यूज ऑडियंस. सो बहुत बच्चे जो इंडियन साइन लैंग्वेज नोन है वो बच्चे के लिए बहुत फ़ायदा है. 270 videos 7 सब्जेक्ट्स के लिए और भी कुछ सब्जेक्ट्स इंक्लूड करने के लिए कोशिश लगातार. दिस इज़ अ स्नैपशॉट ऑफ साइन लैंग्वेज NIOS का. आप भी इस वेबसाइट पे चले जाइए और एल्स गूगल पे जाके यूट्यूब पे जाके जस्ट नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओपन स्कूलिंग और कॉमा आप साइन लैंग्वेज वीडियोज़ करके टाइप कर लीजिए. यू विल गेट ऑल दिस वीडियोज़. तो और दो इनिशिएटिव्स के बारे में डॉक्टर मैथिली से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो डिस्कस करें. थैंक यू. एक्चुअली वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द इग्नो लर्निंग मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म दैट इज IOP दैट इज इग्नो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म एज वेल एज द व्यास दैट इज अनदर प्लेटफॉर्म वी हैव एक्सप्लेन. सो सम ऑफ द क्वेश्चंस ऑल्सो केम इन हियर दैट इज देर एनी नेसेसरी टू यूज द पर्टिकुलर platform or otherwise there is any special platform for for the offering the online program. It's totally depends on the institution how they can plan for the learning management system, but there is a guidelines also available in the UGC how the online program we have to offer. Institutional guidance are there, you have to go through that guidelines, then according to that you can select the platform and also you can use your own platform also. Here I will explain you that is a Swayam platform which is a national wide platform, India developed online platform for offering the MOOC program. So Swayam is a study web of active learning for young aspiring mind, that is a abbreviation. This is a online learning platform by running by the Ministry of Education, Government of India. So there are lot of online courses are offering now, and then this during the COVID time that's many online program we have offering in the Swayam platform also. In the Swayam platform right now there is a two offers are going on, that is from the January cycle and as well as the July cycle is there. So most of the programs, some of the programs are courses are standalone, some courses are relating with the programs. So where the student can take the credit from the Swayam and then they can transfer their credit to the regular courses. So that is also available. This courses whatever offering on Swayam platform that is free of cost. Only if you want to gain the certificate then you have to pay the money for only for the examination purpose only. That is also very nominal. This is a site for the Swayam platform. You can note down also swayam.gov.in. So this program, this platform you can freely register and also you can search for your course, whatever suitable courses for you, and that course you can freely register and appear for the examination to get the certificate also. And right now that our NEP PDP also offering on this Swayam platform only. You have a experience in the how to log in and all the things, so we are also using the Swayam platform to offer this program. And there are 9 national coordinators are in the Swayam platform. So IGNO also one of the national coordinator for certificate and diploma programs. In one questions came in that right now I am going through that question also. In that somebody asked that whether we can contribute the e-content to the Swayam platform also. That is also came in. So it is you can contribute your you can contribute the video content, all otherwise you can contribute the SLM material, or otherwise also you can contribute the assessment part also. It's you can involve in this type of program. So and also your institution, there is some guidelines are there,
And SWAYAM guidelines already we have uploaded in our platform. You can go through that, all the guidelines and the regulations are in our platform. You can go through that guidelines and take and necessary action for your own institution also. So now SWAYAM is moving, SWAYAM courses are in the regional language also is coming in. There are a lot of PG program right yesterday also I received that circulation that many regional languages courses are offering through the SWAYAM platform also. So you can go through this, the SWAYAM regional platform, and then you can use of this platform. Apart from that, if you are very much familiar with your own language, you can enroll in the platform for translation also. You can contribute your expertise in the translating the program. That is also possible. You can contribute for translating the course into your regional language. Then let me discuss about the SWAYAM Prabha. Right now we are in the SWAYAM Prabha channel 20. The SWAYAM Prabha is a group of 34 DTH channel for telecasting the high quality educational program. It is a 24/7 basis GSAT 15 satellite oriented programs. So every day we used to upload the 6 new content. After that we will repeat that content. And earlier Professor Subramaniam, also one of the course channel coordinator. And these channels are basically for the contributing the content to the as a video format, so that the who are not able to use the internet facility, they can able to watch the content through the television mode. That is a main focus on this SWAYAM Prabha channel. So this is the website www.swayamprabha.gov.in. You can log in and then you can use the current live videos also available for school education as well as the higher education also. So these four channels, like channel number 17, 18, 19 and 20 are allotted to the IGNO. So we are using this channel 20 for our NEP PDP program. So here also you can watch, and the archives also there. If you are not able to watch the program on the SWAYAM platform, then you can go to the archive place and you can watch through the YouTube channel also. So that is the facility is available in the SWAYAM Prabha channels. Now I will request Professor Subramaniam to talk about the NPTEL courses. So IGNO is also one of the national coordinators for contributing to SWAYAM. We are offering somewhere around more than 70-80 courses. Yeah. 70-80 courses of IGNO, and they are progressing, because whatever that we are offering through our online programs, we are making it strictly a part of a SWAYAM platform also. The best part of the SWAYAM is that they offer the course content using four quadrants. So first quadrant jo e-content quadrant hai, second quadrant videos vagaira ka hai, third quadrant is assessment, fourth quadrant is the asynchronous, that is the discussion forum. So all these four quadrants are making it very much popular. Our kuch engineering colleges or PG colleges, what they are doing is they are identifying the courses among the courses availability of the SWAYAM, and they are making their students to strictly go through those SWAYAM courses. For some courses where there is no expertise in the college level, so they are trying to use the services of SWAYAM so that they are getting them enrolled in the SWAYAM course, or whatever the credits that they are gaining from that particular SWAYAM course, those are being transferred into the mainstream education. So this is the best thing about the thing. Apart from this, NPTEL wale bahut pehle se hi in logon ne shuru kar liya tha ki IIT faculty ये NPTEL इंजीनियरिंग कोर्सेज का पहले शुरू किया था. इसके बाद कई सारे प्रोग्राम्स लाइक मैनेजमेंट और मेडिकल का भी ये लोग इंक्लूड करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, और NPTEL ये कोर्स बहुत पॉपुलर है, और दैट टू इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स को किसी से भी पूछ लीजिए, कंप्यूटर साइंस का और इलेक्ट्रॉनिक्स का, इलेक्ट्रिकल का, बहुत सारे कोर्सेस बहुत पॉपुलर है, और दे आर बीन अडेप्टेड इन देयर रेगुलर स्टडीज ऑल्सो, एंड सम कॉलेजेस दे आर गिविंग एक्स्ट्रा क्रेडिट्स. तो NPTEL का कोर्स करके आ जाइए, कुछ एक्स्ट्रा क्रेडिट्स भी गेन करके आ जाइए. सम पीपल दे आर कॉलिंग इट एज सम ऑनर्स कोर्स और समथिंग लाइक दैट, और सम पीपल दे आर ट्रीटिंग दैम एज सम सॉर्ट ऑफ
इंटर्नशिप. सो दिस इज द वे दैट दे आर डूइंग. तो आजकल एनपीटेल का भी अभी रीजनल का रीजनल लैंग्वेजेस में उन लोगों का जितना भी वीडियोस है वो ट्रांसलेट करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, नॉट ओनली वीडियो कंटेंट को बट ऑल्सो द ट्रांसक्रिप्ट दोज आर अवेलेबल विद द एनपीटेल अलॉन्ग विद द लेक्चर, वो भी रीजनल लैंग्वेजेस में कन्वर्ट करने के लिए कोशिश. इस स्लाइड को एक थोड़ा सा देखने के बाद आपको पता चलेगा कि यहाँ पे जो जो कंटेंट जिस लैंग्वेज में कन्वर्ट हो रहा है वो वहाँ पे दिया गया है. नॉट ओनली दिस, जो की इनिशिएटिव्स की रिकमेंडेशंस में वन ऑफ द रिकमेंडेशन इज यूज ऑफ वर्चुअल लैब्स. ऑलरेडी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने वर्चुअल लैब्स का कॉन्सेप्ट बहुत पहले शुरू कर चुका है. तो इंजीनियरिंग कॉलेजेस में फिजिक्स इंजीनियरिंग कॉलेज में कई सारे ब्रांचेस का वर्चुअल लैब्स उसमें अवेलेबल है और दे आर फ्री ऑफ कॉस्ट. कोविड के टाइम पे इवन हमारा BCA MCA CIT बच्चों के लिए हमने कुछ आइडेंटिफाई करके उस वर्चुअल लैब्स को यूज़ करके प्रोग्रामिंग पार्ट्स लर्न करने के लिए भी हम कह चुके हैं. तो ये वेबसाइट नोट कर लीजिए vlab.co.in एंड इट इज़ फ्री ऑफ द कॉस्ट अक्रॉस द कंट्री. सो आप लोग चेक करके देखिए. एक सिंपल स्नैपशॉट मैं दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पे चेक कर लीजिए. दिस इज द इंटरफेस वेर इन विच दे आर प्रोवाइडिंग द सिमुलेशन एज वेल एज द प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट एज वेल एज डिफरेंट काइंड ऑफ इनपुट्स दैट वी कैन गिव टू द वर्चुअल एक्सपेरिमेंट टू रन. सो दिस इज हाउ दे आर डूइंग इट. एंड फिजिक्स में कुछ है, उसमें केमिस्ट्री का भी है, इस तरीके के वर्चुअल लैब्स बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स बहुत सारे उसमें हैं. आफ्टर दैट जो अभी आप लोग PDP प्रोफेशनल डेवलपमेंट प्रोग्राम अभी आप लोग जो परस्यू कर रहे हैं इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी अंदर इन कोलैबोरेशन विद MOE, ये वाला प्रोग्राम भी हम SSS यूज़ करके किया था. एक तो स्वयं भी यूज़ कर रहे और स्वयं प्रभा भी यूज़ कर रहे, और तीसरा चीज़ ऐसा है कि समझ से हम ये लेके स्पेस वगैरह लेके ये भी करने के लिए कोशिश कर रहे हैं. हम स्वयं से एक अच्छा सा वर्टिकल ड्रॉ करके उस वर्टिकल में आपको 4 क्वाड्रेंट का जितना भी चाहिए कंटेंट वो कंटेंट भी आपसे शेयर करने के लिए कोशिश कर रहे हैं. सो दिस इज SP लाइव वॉट एवर यू आर जस्ट वॉचिंग. और अपार्ट फ्रॉम दिस, एक तो एकेडमिक डिपॉजिटरी नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी करके एक नोटिफिकेशन भी आ चुके हैं UGC से, जो सभी कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ को चला गया था. जो बच्चे एकेडमिक रिकॉर्ड सर्टिफिकेट्स डिप्लोमास डिग्रीज जो अचीव कर रहे हैं एक्वायर कर रहे उन बच्चों को कंपलसरी यूनिवर्सिटी लेवल पे एक नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी पे रजिस्टर करके एक स्पेस रिजर्व करके वहाँ पे सभी सर्टिफिकेट्स, दिस इज नथिंग बट ए ऑनलाइन स्टोर, सभी सर्टिफिकेट्स वहाँ पे अवेलेबल करना है. सो दिस वाज द मैंडेट गिवन बाय UGC टू एक्टिवली पार्टिसिपेट एंड ओपन देयर ओन अकाउंट ऑन nad.gov.in. सो दिस इज द सिंपल स्नैपशॉट ऑफ nad.gov.in एंड UGC इज प्रोवाइडिंग द लिटिल बिट हेल्प सपोर्ट सो दैट एवरी यूनिवर्सिटी रजिस्टर्स विद द nad.gov.in. नॉट ओनली दैट, अभी आप चेक कर सकते हैं कि CBSE में 10th 12th सभी सर्टिफिकेट्स डिजी लॉकर में अवेलेबल है. तो डिजी लॉकर में कौन सा चीज़ आपको चाहिए, इसलिए आप अभी अगर 10th क्लास का स्टूडेंट्स का पेरेंट्स हो या 10+2 स्टूडेंट्स का पेरेंट्स हो, 2-3 बार स्कूल को वहाँ पे वेरिफिकेशन प्रोसेस के लिए जाना पड़ रहा है, क्योंकि जो डिटेल्स आप वहाँ पे अवेलेबल करवा रहे हैं, जो जैसे कि आपका ये नंबर, जैसे कि बच्चों का स्पेलिंग और पेरेंट्स का नेम्स और बाकी सब जो भी चीज़ है और आधार कार्ड नंबर, सब कुछ पक्का वेरीफाई करने के बाद ही वो लोग हॉल टिकट जनरेट करने के लिए कोशिश कर रहे हैं. Why it is happening? Because all the certificates of the CBSE, they wish to put them in DigiLockers. So there won't be any kind of delay. After the declaration of the result, within few seconds, you yourself can put your students, with the help of the Aadhaar card number, you yourself can just download the immediate mark sheet. So that is how the government of India is taking care of the distribution of the certificates for the first go. Aur baad mein jo print hoke aayega wo thodi der ke baad aa sakta hai, but this DigiLocker is given a complete right. Jo cheez wahan DigiLocker mein officially push kar rahe to hum pull karke usko dikha rahe to those are officially they are been accepted.
दिस इज digilocker.gov.in. सो CBSE रिजल्ट 10th 12th सभी इसी में अपलोड करने के लिए कोशिश कर रहे हैं. वंस CUET भी इसमें आ गया तो UGPG का भी शायद ये लोग उसमें digilocker में भेजने के लिए कोशिश कर रहे हैं. And this is our official website where in which we disseminate the information from IGNO. Apart from that, जो मैंने बोला था कि NEP 2020 में chapter 23 में major focus दिया गया था कि not only delivery part, like students का कैसे learning teaching process handle करना है, management और administration part is also the thing where in which they told to take care of using the electronic means. तो हमने क्या किया था, समर्थ एक अच्छा सा दिल्ली यूनिवर्सिटी का प्रोजेक्ट है, दिल्ली यूनिवर्सिटी वाले समझ का एक क्लाउड बेस्ड प्लेटफॉर्म डिजाइन कर रहे हैं और सभी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज कई सारे मॉड्यूल्स ऑलरेडी बना चुके हैं और मोस्ट ऑफ द पीपल दे हैड अडॉप्टेड इनटू देयर सिस्टम. हाउएवर इग्नो से हम लोग अपना एडमिशन्स के लिए, रिक्रूटमेंट्स के लिए, जैसे कि आप लोगों का भी एडमिशन अगर PDP में करना है तो उसके लिए भी हम समर्थ का प्लेटफॉर्म यूज़ किया गया. ये हमारा स्टूडेंट जोन का एक छोटा सा स्नैपशॉट है वेयर इन विच स्टूडेंट का असाइनमेंट जो है हम यहाँ पे अपलोड कर रहे हैं और रिजल्ट्स, मार्क्स और जो DTH चैनल्स का जो भी है इंफॉर्मेशन या वेबकास्टिंग का जो भी है ये सभी चीज़ हम यहाँ पे शेयर कर रहे हैं. और रिसेंट पास्ट हमने एक छोटा सा कोशिश किया था कि असाइनमेंट्स भी ऑनलाइन सबमिशन के लिए, क्योंकि वी हैव 33 लाख स्टूडेंट्स इन दिस इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी. For that reason only we are called as the mega university. So online assignment is a very big problem during the COVID time, because earlier assignments were submitted at the regional study centers. But वो वाला चीज़ जब close हुआ था COVID के time पे, slightly we had shifted the model to upload the assignments on the Google Drives and other kinds of things on the RC platform, so that all of them are being evaluated and the marks can be shared with the student. However, हमने एक centralized online assignment management के लिए कोशिश कर रहे हैं और इन nearest future most probably समर्थ का help लेके हम वहाँ पे host करने के लिए, this is the snapshot which already the system is designed, but however we are taking the space from the समर्थ and we wish to launch this particular platform also. क्वेश्चन पेपर डिलीवरी मैकेनिज्म में हमने ऑटोमेशन करने के लिए कोशिश किया था. नो मोर फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ क्वेश्चन पेपर्स राइट फ्रॉम द हेडक्वार्टर्स. हाउएवर वी हैड डिजाइन्ड ए वेरी फुल प्रूफ सिक्योर्ड सिस्टम इन ऑर्डर टू डिस्ट्रीब्यूट द क्वेश्चन पेपर एट द एग्जामिनेशन सेंटर्स. तो ये वाला सिस्टम हमारा एक चेक कर सकते हैं, ये ऑनलाइन क्वेश्चन पेपर डिलीवरी सिस्टम है. जस्ट बिफोर 10 मिनट्स दे हैव टू लॉग इन नेम, दे हैव टू पुट द पासवर्ड, सो दैट द क्वेश्चन पेपर्स फॉर दैट सेशन will be appearing on their dashboard so that they can download, they can get it, they get them printed and distributed to the students. ये बहुत अच्छे तरह से कम 5 cycles से without any problem ये online question paper delivery system भी चलता आ रहा है. ये बहुत फ़ायदा ये है कि हमारा terrain regions और भी floods वगैरह के time पे हमारे बच्चे हमारा examination centers पे question papers नहीं पहुँच पाते थे, but by chance अब तो ये वाला सिस्टम हमारे पास है, सो दैट इमीडिएटली वी आर पुशिंग द क्वेश्चन पेपर्स टू ऑल द एग्जामिनेशन सेंटर्स सो दैट दे कैन डाउनलोड एंड डिस्ट्रीब्यूट इट टू द स्टूडेंट्स. सो कंडक्ट ऑफ ऑनलाइन एग्जामिनेशन ये बहुत बड़ा चैलेंज है, हमने ले लिया था और कम से कम 2-3 सेशन से हम ये पायलट टेस्ट भी किया था. आप चेक कर सकते हैं, दिस इज द डैशबोर्ड ऑफ द मॉनिटर, हूएवर इज मॉनिटरिंग द एग्जामिनेशन, दिस इज द डैशबोर्ड ऑफ द मॉनिटर. एंड देन यहाँ पे हर बच्चे का इतना सेकंड्स का फ्रीक्वेंसी में उनका स्नैपशॉट्स भी आप ले सकते हो और यहाँ से पता चल सकता है कि जो मॉनिटर फैकल्टी के रूप में बैठा है या ऑब्जर्वर के रूप में बैठा है, ये लोग वहाँ पे इसका स्नैपशॉट्स भी देख के अगर बच्चे का पूरा फेस दिख रहा है या किस डायरेक्शन में मूवमेंट है वो सभी चीज़ देख सकते हैं. अदर देन दैट हमारा मैनेजमेंट सर्विसेज में एक ODL सॉफ्ट, दिस इज इक्वल टू अवर MIS मैनेजमेंट इन्फॉर्मेशन सिस्टम, ये भी हम इग्नो में बहुत कम से कम 13 साल से शुरू करके हम सक्सेसफुली इसको यूज़ करना कर रहे हैं. और तीसरा चीज़ हमने धीरे धीरे ODL सॉफ्ट जैसे पुराना होते जा रहा है हम शिफ्ट हो रहे हैं पूरा MIS समर्थ प्लेटफॉर्म में. तो अभी तो पेरोल एक्सेप्ट दैट एडमिशंस और रिक्रूटमेंट हम तो समर्थ में पेरोल LTC वगैरह ये चीज़ भी हमने शिफ्ट कर चुके हैं.
और अपार्ट फ्रॉम द रिपोजिटरी दैट वी वर टॉकिंग अबाउट, पॉडकास्ट सीरीज का भी स्कूल ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज ने एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट किया था. जितना भी वो ऑडियो लेक्चर्स फ्रॉम एमिनेंट पर्सनालिटीज हैं, वो एक छोटा सा पोर्टल बना के उसमें पॉडकास्ट सीरीज भी शुरू किया था. और नया चीज़ आज एक एक्सपेरिमेंट हुआ था, दैट इज ट्विटर स्पेसेस. सो ट्विटर स्पेस भी जस्ट लाइक हमारा जैसे कि ज्ञान वाणी, उसी के तरह ट्विटर में भी ये लोग स्टूडेंट को सपोर्ट करने के लिए जो भी प्रॉब्लम्स है स्टूडेंट को, फेस टू फेस कोऑर्डिनेटर्स बैठ के वन आवर इन लोगों ने ट्विटर स्पेस यूज़ करके आज एक्सपेरिमेंट कर चुके हैं और बहुत सक्सेसफुल भी रह चुका. एंड देन हमारा जितना भी एकेडमिक काउंसलर्स हैं, वी डोंट एनकरेज देम टू सबमिट द हार्ड कॉपीज. हाउएवर वी आर प्रॉम्प्टिंग देम टू सबमिट ऑल देयर क्रेडेंशियल्स ऑन ए प्लेटफॉर्म कॉल्ड एज ऑनलाइन एकेडमिक काउंसलर एम्पैनलमेंट सिस्टम. सो दिस इज द सिस्टम वेर इन विच अगर आप भी लोग अगर इग्नो का एकेडमिक काउंसलर बनना चाहते हैं तो इस एकेडमिक काउंसलर एम्पैनलमेंट सिस्टम उस पर चले जाइए और वहाँ पर रजिस्टर कर लीजिए. उसमें कुछ कॉपीज भी अपलोड करना पड़ेगा. स्ट्रेट अवे वो चीज़ हमारा RSD में आएगा और स्कूल्स को ऑटोमेटिकली डिस्ट्रीब्यूट होगा और हम बैठ के वहाँ पे एकेडमिक काउंसलर्स को अप्रूव कर रहे हैं. सो ग्रीवियंसेस को वी टेक दम वेरी सीरियसली बिकॉज 33 लाख स्टूडेंट्स का मतलब है. ग्रीवियंसेस भी एक चीज़ है कि उसका भी रेट ज़्यादा होता है. बट आईग्राम यूज़ करने के बाद वो ऑटोमेटिकली कोऑर्डिनेटर के पास डायरेक्टली चला जाएगा या कोर्स कोऑर्डिनेटर के पास डायरेक्टली चला जाएगा और विद इन नो टाइम फ्रेम. वहाँ पर हर चीज़ के लिए एक वो टाइम फ्रेम है, जैसे कि कलर मार्किंग की कलर कोडिंग भी है. सो दैट वो कलर बिना कलर कलर कोडिंग चेंज बिना होते ही वी हैव टू रिजॉल्व द इश्यूज एट देयर एंड. एंड देन द बेस्ट पार्ट इज जो की फैक्टर की इनिशिएटिव्स में ब्लॉकचेन बेस्ड एप्लीकेशंस भी डिज़ाइन करने के लिए कोशिश करने के लिए वहाँ एक रिकमेंडेशन चला गया. तो NEP को उस रिकमेंडेशन यूज करके इस बार ब्लॉकचेन बेस्ड डिजिटल डिग्रीज भी 35th कॉन्वोकेशन विच हेल्ड ऑन 26 अप्रैल 2022, तो उसमें हमने 60,500 स्टूडेंट्स को ब्लॉकचेन बेस्ड डिजिटल डिग्रीज अवार्ड किया गया. ठीक है, ये है छोटा सा स्नैपशॉट डिजिटल सर्टिफिकेट्स का पोर्टल. और इसको चलते हुए यहाँ पे रजिस्टर करने के बाद एक छोटा सा एक वो QR कोड आएगा, जस्ट लाइक पेटीएम में जैसा वो ब्लैक एंड व्हाइट पैटर्न आएगा. उसको एक ऐप डाउनलोड करके उसको स्कैन करने के बाद इंडीसी वैलेट ऐप में वो वाला सर्टिफिकेट ऑटोमेटिकली पुल हो जाएगा. तो दैट सर्टिफिकेट इज ब्लॉकचेन बेस्ड सर्टिफिकेट. नोबडी कैन टैम्पर दैट सर्टिफिकेट. सो अभी अगर सपोज इतना रिपोजिटरीज बनते जा रहे हैं, बट फ्यूचर AI में, वर्चुअल रियलिटी में, ऑगमेंटेड रियलिटी में और इस मिक्सड रियलिटी में बहुत सा चीज़ एप्लीकेशन वो भी एजुकेशन डोमेन में करने का अवसर है. सो केव करके एक कंसोर्शियम फॉर VR/AR/MR इंजीनियरिंग मिशन इन इंडिया अभी नया शुरू हुआ था. जैसे कि आपका VE पाठशाला, EPG पाठशाला स्वयं में ई कंटेंट स्वयं प्रभा में वीडियोस जैसे फ्रीली अवेलेबल है, वैसे ही VR/AR/MR का भी कंटेंट, वर्चुअल रियलिटी का, ऑगमेंटेड रियलिटी का, मिक्सड रियलिटी का कंटेंट भी अवेलेबल करवाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हर तरह से IIT मुंबई के साथ प्राइवेट पार्टीज और अदर इम्पोर्टेंट यूनिवर्सिटीज़ को एक कंसोर्शियम जैसा बना के उसको मिशन मोड में करने के लिए कोशिश कर रहे हैं. सो दैट इन फ्यूचर मोस्ट प्रोबेबली VR/AR/MR जो कॉमन सब्जेक्ट रिलेटेड जितना भी एप्लीकेशन आए वो मुफ्त में हमें रिपोजिटरी में मिलने का चांस है. So creating a dedicated unit for building digital infrastructure, this is once again the thing. So digital in India campaign, most probably hum time. Yeah, we'll take some of the questions. So, summary. Just summary mein aisa hai ki everybody should focus on NEP 2020, that too the technology part, so that every single contribution from each and every faculty is valid and will be very much considered. और हर एक्सपेरिमेंट को कंसिडर किया जाएगा. अच्छा सा ये NETF करके प्लेटफॉर्म भी बन रहा है, सो दैट यू कैन ऑलवेज बी इन टच विद दैट पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म. जो भी नया आइडिया है टेक्नोलॉजी में, यू ट्राई टू प्लेस बिफोर द प्लेटफॉर्म, सो दैट इट मे बी डूइंग वंडर्स.
So everybody should contribute to this particular aspect. And then the existing digital platforms, jo bhi hai, use karne ke liye koshish kar lijiye. Don't stop using the video conferencing tools. Don't stop using the discussion forums. Don't stop using the Facebook videos and other kinds of means. Whatever you are using, usse chota chota cheez hi count hote jayega. But ultimately, jo repositories, jo content banega, wo hum hi logon ko banana padega.